क्या कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? वेल, जब आपको कोई याद नहीं कर रहा होता तब भी ये हिचकी आती है। दरअसल जब आप तेजी से खाना खाते हो या ठंडा पानी एक साथ पीते हो तो आपकी डायाफ्राम यानी कि सांस लेने की मसल गुस्सा हो जाती है और स्पैज़म्स करने लगती है। उसके चलते वोकल कॉर्ड्स हिक करते हैं, जैसे आपके अंदर कोई पॉपकॉर्न पॉप कर रहा हो। अगर हिचकी 48 हॉर्स से ज्यादा टिक गई तो ये कोई ड्रामा नहीं बल्कि एक खतरे की घंटी है। ऐसा होने पे डॉक्टर से कंसल्ट करना जरूरी है, वरना एक छोटी सी हिचकी कब बड़ा इशू बन जाए पता भी नहीं चलेगा।